मैं नेजल पॉलिप्स हूँ। नाक के अंदर चुपचाप बढ़ता हूँ, लेकिन असर जोरदार होता है। नेजल पॉलिप्स की वजह से सांस लेना भारी हो जाता है, खुशबू गायस लगती है और हमेशा भरा भरा सा एहसास रहता है। मैं नेजल पॉलिप हूँ, अंगूर के गुच्छों जैसा मांस का टुकड़ा। शुरुआत में मैं बिल्कुल चुप रहता हूँ, जैसे कुछ हुआ ही न हो, लेकिन धीरे धीरे बढ़कर मैं आपकी नाक के रास्ते को ब्लॉक कर सकता हूँ। मैं नेजल पॉलिप से प्रभावित नाक हूँ, हर वक्त बंद सा महसूस करता हूँ। नेजल पॉलिप्स की वजह से हवा अंदर जाती ही नहीं और सांस लेना मेहनत बन जाता है। मैं नेजल पॉलिप्स के कारण खुशबू महसूस नहीं कर पाता। पॉलिप्स होने से जैसे दुनिया के रंग फीके पड़ गए हों, सब कुछ अधूरा लगता है। मैं नेजल पॉलिप्स के साथ अंदर दबाव महसूस करता हूँ। नेजल पॉलिप्स की वजह से सिर भारी लगता है और झुकने पर दर्द और तेज हो जाता है। मैं नेजल पॉलिप्स के कारण रुकने का नाम ही नहीं लेता। नेजल पॉलिप्स होने से बार बार बहता हूँ और हर वक्त साफ करने की जरूरत पड़ती है।